दोस्तों, वेलकम टू आवर चैनल हेल्थ एंड हर्ब्स। तो आज बात करते हैं खराटों के बारे में, इनके स्नोरिंग के बारे में। जो लोग स्नोरिंग करते हैं, खराटे लेते हैं, उनसे ज़्यादा परेशानी उनको होता है जो लोग उनके साथ में रहते हैं। तो एक्चुअली जो रीज़न है खराटे लेने का ये है कि कुछ लोगों का गला बहुत मोटा होता है, उनको डबल चिन होता है, उससे उनके खराटे आते हैं। कुछ लोगों का ये होता है कि बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, उसके लिए उनको खराटे आते हैं। कुछ लोगों का गले में बलगम जम जाता है, उनको सांस लेने में बहुत तकलीफ होती है सोने के बाद, उससे खराटे आते हैं उनको। तो चलिए आज बात करते हैं कुछ देसी होम रेमेडीज़ के बारे में, कुछ नुस्खों के बारे में। तो अगर आप भी खराटों से परेशान हैं तो हर सुबह को उठ के आप एटलीस्ट 10 मिनट कपालभाति प्राणायाम कीजिए। उससे आप देखेंगे कुछ ही दिनों में आपको बहुत लाभ मिलेगा। दूसरा चीज़ आप कर सकते हैं कि ठीक सोने से पहले हर रोज़ आप अपने दोनों नाक में एक एक ड्रॉप गाय का दूध डाल के सोए, उससे भी आपको आराम मिलेगा। गाय के दूध की जगह पे आप देसी घी भी डाल सकते हैं एक एक ड्रॉप अपने दोनों नाक में, या फिर आप बादाम का तेल एक एक ड्रॉप अपने दोनों नाक में डाल सकते हैं, उससे भी आपको बहुत राहत मिलेगा। आप ठीक रात को सोने से पहले अगर एक गिलास गर्म दूध में 1 या 2 चम्मच बादाम रोगन डाल के पिएंगे, उससे भी आप देखेंगे कुछ ही दिनों में आपको बहुत फ़ायदा होगा। अगर आपको बलगम का शिकायत है आपके गले में, तो फिर आप कुछ पीसेस अदरक के लीजिए और उसको गर्म पानी में उबाल के वो पानी ठीक रात को सोने से पहले पीजिए। उससे भी आप देखेंगे कुछ ही दिनों में आपको बहुत राहत पहुँचेगा। सौंफ का चूर्ण अगर आप 1 या 2 चम्मच हनी में मिला के, यानी कि शहद में मिला के उसको खाएँ ठीक रात को सोने से पहले, तब भी आपको बहुत लाभ पहुँचेगा। छोटी इलायची आप 2 या 3 पीसेस अगर गर्म पानी के साथ ले ठीक सोने से पहले, तब देखेंगे कि कुछ ही दिनों में आपको बहुत राहत पहुँचेगा। और एक अच्छा रेमेडी ये है कि अगर आप रात को ठीक सोने से पहले 1 गिलास गर्म दूध में 1 चम्मच हल्दी मिला के पिए, तब भी आपको बहुत राहत मिल जाएगा। अगर आपको दूध पीने में कोई समस्या है तो फिर आप 1 गिलास गुनगुने गर्म पानी में 1 चम्मच हल्दी मिला के पी सकते हैं। पर याद रखिएगा, अगर आप पानी यूज़ कर रहे हो तो उसमें आप 1 चम्मच शहद भी मिला लें, तो उससे आपको बहुत आराम मिलेगा। तो फिर ये कुछ घरेलू नुस्खे थे। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगेगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग, टेक केयर।